हेलो फ्रेंड्स, राहुल टेक वर्ल्ड में एक बार आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूं, जिसमें आप अपने सिस्टम की हार्ड डिस्क को एक सॉलिड स्टेट ड्राइव से आप एक्सचेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। आपके सिस्टम में जो दोस्तों हार्ड ड्राइव पड़ी होती है, जो कंपनी की तरफ से आती है, ये उसमें इतना तेज स्पीड नहीं होती जितना आपकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसमें स्पीड नहीं पा सकते हो, क्योंकि उसका जो डाटा ट्रांसफ़र का रिस्पॉन्डिंग रेट होता है वो बहुत ही कम होता है, जिसके कारण आपके सिस्टम पे डिस्क 100% का इशू आता है, आपने देखा होगा। तो दोस्तों, आपको सिंपली करना क्या है, आपको कोई भी एक सैमसंग का SSD सॉलिड स्टेट ड्राइव जो कि 750 ईवो मैंने परचेज की हुई है, ये 120 GB की है। तो आप इसमें से कोई भी सैमसंग का SSD परचेज कर सकते हैं। ये यहाँ पर आप प्राइसिंग देख सकते हैं, इसकी 4700 दी हुई। ये मैंने अमेजोन से परचेज की हुई है। आप इसे अंडर 4000 परचेज कर सकते हैं किसी भी शॉपिंग साइट से। तो मैं आज आपको प्रोसेस बताता हूँ कि आप कैसे अपने हार्ड ड्राइव को कैसे आप SSD से रिप्लेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए आपको क्या चाहिए, एक SSD चाहिए। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें कोई भी खरीद सकते हैं, 120 टू 40 GB अलग अलग प्राइसिंग पे आप खरीद सकते हैं। दोस्तों, ये थोड़ा कॉस्टली होती है, पर अब मैं दिखाऊंगा आपको कि इससे कितना ड्रास्टिक चेंज होता है स्पीड पे। तो मैं इसको रख देता हूँ। आपको एक चाहिए स्क्रू ड्राइवर किट, जिससे कि आप अपने सिस्टम को खोल सकेंगे। तो मैं अपना स्टार्ट करता हूँ प्रोसेस। सबसे पहले दोस्तों, आपको क्या करना है कि अपने सिस्टम पे मैं क्या करता हूँ कि मैं सिस्टम की बैटरी को रिमूव कर देता हूँ। और अगर आपने इसको पावर से कनेक्ट कर रखा है AC सोर्स से, तो आप उसको रिमूव कर दीजिए, जिससे आप सिस्टम को। और अब मैं क्या करता हूँ कि मैं इससे जो कि कंफर्टेबल स्क्रू है उसको मैं निकाल लेता हूँ यहाँ से। और अब मैं यहाँ पर दोस्तों देखिए, ये सोनी का सिस्टम है, जिसमें यहाँ पर आपकी जो हार्ड डिस्क है वो लगी होती है। तो मैं भी क्या करता हूँ कि अपनी हार्ड ड्राइव को यहाँ से मैं खोल कर निकाल देता हूँ। दोस्तों, जो हार्ड डिस्क का जो ट्रांसफ़र रेट होता है वो SSD से 10 टाइम्स लेस होता है। इसलिए जब भी आप कोई बड़ा प्रोग्राम या कोई आप एप्लीकेशन अगर आप अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करते हैं, तो आपको बहुत ही स्लो स्पीड मिलती है, जिसके कारण आपको अपना सिस्टम अपग्रेड करने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने यहाँ पर इसका ये जो कवर है इसको ओपन कर लिया है, और मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको क्या करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ओपन कर दिया। ये जो यहाँ पर आपको दिख रही है, ये आपकी हार्ड डिस्क है। मैं यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, उसको हटा देता हूँ और आपको यहाँ से खोलकर दिखा देता हूँ। ओके, तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से ये स्क्रू खोलकर हटा दिया है, और मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से ये जो आपको दिख रहा है पिन, इसको आपको पकड़कर आपको इसको पीछे की तरफ खींचना है, और यहाँ से आप अपनी हार्ड डिस्क को रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो है ये आपकी साटा, ये आपकी 2.5 इंच साटा 500 HDD है हार्ड डिस्क ड्राइव, जिसको मैं SSD से रिप्लेस करने वाला हूं। तो इसके ऊपर का जो इनक्लोज़र है, मैं इसको यहाँ से रिमूव कर लेता हूं, क्योंकि इसकी मुझे ज़रूरत पड़ने वाली है। तो मैं इसके ये चारों पिन्स जो हैं इनको ओपन कर लेता हूं, और मैं HDD को इनक्लोज़र से अलग कर देता हूं। तो मैंने यहाँ पर मैं यहाँ से ये सारे स्क्रू यहाँ पर निकाल देता हूँ, और मैं इनक्लोज़र को अलग कर लेता हूँ, जिसकी ज़रूरत पड़ेगी मुझे जब मैं SSD को लगाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए कि दोस्तों, ये इनक्लोज़र
ये जो इनक्लोजर है मैंने इसको अलग कर दिया है, और ये जो आपकी बची है ये आपकी हार्ड ड्राइव है। हार्ड ड्राइव दोस्तों, इसको आप रिप्लेस करके इसका आप कई यूज कर सकते हैं। इसको आप एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव की तरह बना सकते हैं और उसको एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव की तरह यूज कर सकते हैं। मैं आपको इसको कैसे आप इसको एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव बना सकते हैं, मैं आपको इसको अगली वीडियो में आपकी दिखाऊंगा अपनी। तो मैं अभी इसको अलग रख देता हूँ। और दोस्तों मैं आपको अब दिखा देता हूँ कि जो SSD है वो आपकी किस प्रकार से मिलती है। तो मैं यहाँ पर इसको निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए आपको एक यूज़र मैनुअल मिलती है जिसको आप पढ़ सकते हैं। ये दोस्तों फ्रेंड्स आपकी SSD है, सैमसंग की जो आपकी SSD है। तो ये आपको कुछ इस प्रकार से मिलती है। यहाँ आप इसकी डिटेल देख सकते हैं। 750 EVO 120 GB सैमसंग SSD। ये अब आपको तो फ्रेंड्स क्या करना है, इसको आपको इनक्लोजर में कुछ इस तरह से लगा देना है। इसको इनक्लोजर में आपको लगाने के बाद एज इट इज़ आपको सारे जो स्क्रूज हैं वापस वो आपको फिक्स कर देने हैं अपनी प्लेस पर। तो मैं सारे स्क्रूज को वापस वहाँ पर फिक्स कर देता हूँ फ्रेंड्स, और इसको सिस्टम पे इंस्टॉल कर देता हूँ। तो मैंने सारे स्क्रू लगा देता हूँ। ओके, this is taking some time. तो यहाँ पर मैंने स्क्रूज, ओके, एंड लास्ट वन, मैंने सारे स्क्रूज को वापर इनक्लोजर में लगाकर SSD को सेटअप कर दिया है। और अब मैं क्या करूँगा कि मैं इस SSD को वापस अपने सिस्टम में लगा दूँगा। तो आप इसको वापस अपने सिस्टम में SSD को इस प्रकार से सेट कर देते हैं, और जो यहाँ से आपने स्क्रू निकाला हुआ था उसको आप वापस से लगा देते हैं। और वापस से आप इसका जो हार्ड डिस्क ड्राइव का आप कवर है उसको आप वापस से यहाँ पर सेट कर देते हैं। और आप अपनी बैटरी को सिस्टम की वापस से अपनी जगह पर असेंबल कर सकते हैं और लॉक लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये आपका पूरा प्रोसेस था, आप किस प्रकार से अपने सिस्टम की हार्ड ड्राइव को उसकी SSD से एक्सचेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप किस प्रकार से अपनी हार्ड ड्राइव को इंटरनल एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव बना सकते हैं और किस प्रकार से आप SSD के अंदर डाटा माइग्रेशन कर सकते हैं। तो अब तक के लिए धन्यवाद। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आप ज़रूर से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही आपको नई नई टेक्नोलॉजी के रिलेटेड वीडियोस डालता रहूँगा। थैंक यू।